नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल आयुर्वेदिक ज्ञान में। यहाँ हम आपको बताते हैं स्वास्थ्य से जुड़ी आसान और असरदार आयुर्वेदिक टिप्स। तो चलिए आज जानते हैं खांसी और जुकाम का 100% असरदार घरेलू इलाज। सबसे पहले अदरक लें। इसे कद्दूकस करके रस निकाल लें और उसमें 1 चम्मच शहद मिला लें। इस मिश्रण को दिन में 2 बार लें। ये खांसी, गले की खराश और बलगम को खत्म करता है। 2 तुलसी और काली मिर्च की चाय 40 सेकंड। दूसरा उपाय 5 से 6 तुलसी की पत्तियां, 4 काली मिर्च और थोड़ा अदरक 1 कप पानी में उबाल लें। चाहे तो स्वाद के लिए थोड़ा शहद डाल सकते हैं। दिन में 1 बार इस चाय को जरूर पिएं। ये इम्यूनिटी बढ़ाता है और जुकाम दूर करता है। तीसरा उपाय गर्म पानी में थोड़ी अजवाइन डालकर भाप लें। ये सर्दी और बंद नाक के लिए बेहद फायदेमंद है। तो दोस्तों, ये थे खांसी जुकाम के 3 असरदार आयुर्वेदिक नुस्खे। इन्हें जरूर अपनाइए और सर्दी खांसी को अलविदा कहिए। ऐसे ही आसान और असरदार आयुर्वेदिक टिप्स के लिए चैनल आयुर्वेदिक ज्ञान को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।